Guys, this time we are on the second test, the test for alcoholic ROH group. So first of all, when you get any alcohol, how you are going to test for the alcoholic group? So first concentrate on the theory, because the experiments are very easy if you know the theory. The alcoholic compounds, when they react with ceric ammonium nitrate, they give a red coloration due to the formation of a complex. Okay, so I must tell you that ceric ammonium nitrate is basically very expensive. Not very expensive, but though it is expensive, it is an orange color crystalline powder. If you want to see, you can search it on Google, and you'll see that it's an orange colored powder. And when it reacts with an alcohol, when it detects an alcohol, it converts into a red color, which is the complex you can see here. Okay, so ceric ammonium nitrate basically is NH4 whole twice in whole brackets CE, which is ceric nitrate ammonium ceric ammonium nitrate is ammonium ion whole twice, and because ye jo complex hai, ceric nitrate complex, it is having a charge of -2, and to balance that -2, we are having this NH4 whole twice, because ye actual ammonium ion hai, NH4 plus hai, hai na? Aur NO3 minus whole 6 liya hai, aur upar -2 pehle se tha, yani ki ceric, it is having a charge of -8, okay? But this is not possible. Okay, so CE, you have to remember this formula. This is ceric ammonium nitrate, and when we react it with any type of alcohol, ROH, we get a red colored complex in which we have ceric nitrate and the alcohol, and the end product is ammonium nitrate. Okay, so the distinction between primary, secondary and tertiary alcohols can be done on the basis of the iodoform test and Lucas test, jo hum abhi padhne wale hain. Primary, secondary or tertiary alcohol, iodoform test aur Lucas test se pata chalega, but ye alcohol hai ya nahi, wo pata lagega kis se? Ceric ammonium nitrate se, okay? So now let's move on. Ethanol or secondary alcohols which contain CH3 CHOH R group, matlab ki R ke saath OH juda hua hai, but us OH ke saath bhi further ek chain judi hui hai, yani ki ye kya hai, secondary alcohol, an alcohol which is on a carbon, that is the secondary carbon. Okay, so ethanol and secondary alcohols which contain CH3 CHOH R group, iodoform reaction give positive iodoform test. Means secondary alcohol jo hai wo iodoform test dikhate hain. To carry out reaction, potassium iodide KI and sodium hypochlorite solution are added to the compound. In the presence of sodium hydroxide solution, probably sodium hypochlorite first oxidizes potassium iodide into potassium hypoiodide, which oxidizes the CH3CHOHR group to CH3COR. Means jo pehle kya tha, alcohol tha, ab usse kya bana diya, ketone, because humne ek H nikal diya aur ek OH nikal diya. नहीं, ऐसा नहीं हुआ है. OH निकलता तो फिर उस वो एल्कीन बन जाती है, ऐसा नहीं हुआ है. पहले अल्कोहल था, उसको ऑक्सीडाइज करके कीटोन में कन्वर्ट कर दिया है, एंड देन आयोडिनेट्स इट इन द एल्कलाइन मीडियम ऑफ द रिएक्शन मिक्सचर बाय रिप्लेसिंग द अल्फा हाइड्रोजन अटैच टू द कार्बन एटम एडजेसेंट टू द कार्बोनाइल ग्रुप बाय आयोडीन, एंड आयोडोफॉर्म इज फॉर्म्ड आफ्टर क्लीवेज ऑफ द CC बॉन्ड. सो लेट अस फर्स्ट स्टडी द रिएक्शन, उसके बाद हम थ्योरी में वापस आते हैं. ये हमारा जो है वो अल्कोहल था, उस पर हमने पोटेशियम हाइपोक्लोराइड की जैसे ही रिएक्शन करवाई, वैसे ही क्या हुआ, CH3CHO, यानी कि हमें एक एल्डिहाइड मिल गया. अब उस एल्डिहाइड की फिर से
जो है पोटेशियम हाइपोक्लोराइड पोटेशियम हाइपोआयोडाइड के साथ रिएक्शन हुई, और इस बार हमें क्या मिला, CH3 के H को रिप्लेस करके I आ गया और Cl3CHO मिल गया। NaOH जब आया तो उसने HCOONa बना दिया, मींस एक्चुअल में इसने हाफ पार्ट के साथ जो नेगेटिव पार्ट बना Cl3 के साथ H चला गया तो ये CHI3 बन गया, और जो CHO वाला पार्ट था उसके साथ ONa आ गया, माइनस होता है ना, ONa माइनस और H प्लस, तो H प्लस उधर चला गया और ONa माइनस यहाँ आ गया। तो ये हम वापस पढ़ते हैं, टू कैरी आउट रिएक्शन पोटेशियम आयोडाइड, पोटेशियम आयोडाइड सबसे पहले पोटेशियम आयोडाइड लिया जाता है और सोडियम हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन लिया जाता है, ठीक है, वो कंपाउंड में डाले जाते हैं इन द प्रेजेंस ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन, ठीक है, NaOH की प्रेजेंस में किया जाता है काम। प्रोबेबली सोडियम हाइपोक्लोराइड, जो सोडियम हाइपोक्लोराइड होता है वो सबसे पहले पोटेशियम आयोडाइड को किस में कन्वर्ट कर देता है, पोटेशियम हाइपोआयोडाइड में, ठीक है, और अब ये पोटेशियम हाइपोआयोडाइड से ही हमारा सारा काम होगा, जो कि जो हमारा गिवन ग्रुप है उसको किस में कन्वर्ट कर देगा, COR ग्रुप में, एंड देन आयोडाइनाइट्स इट विद द एल्कलाइन मीडियम ऑफ द रिएक्शन विच इज़ रिक्वायर्ड बाय रिप्लेसिंग द अल्फा हाइड्रोजन बाय आयोडीन। आप देख सकते हैं जो हमारा यहाँ पे इस जगह पे जो हमारा CHO वाला कार्बन है ये हमारा प्राइमरी कार्बन है, और इसके साथ वाले सेकेंडरी कार्बन को ही हम अल्फा कार्बन बोलते हैं, इसके साथ जुड़े हुए पहले कार्बन को और उसके हाइड्रोजन को अल्फा हाइड्रोजन। तो जैसा कि हमने यहाँ पे अभी पढ़ा है, एंड देन आयोडाइनाइट्स इट इन द एल्कलाइन मीडियम ऑफ द रिएक्शन रिक्वायर्ड बाय रिप्लेसिंग द अल्फा हाइड्रोजन अटैच टू द कार्बन एटम एडजेसेंट टू कार्बोनाइल ग्रुप बाय आयोडीन। देख रहे हैं आप, ये जो है CH3 के 3 H उनको रिप्लेस कर दिया गया है Cl3 के 3 I से। आयोडोफॉर्म इज फॉर्म्ड आफ्टर क्लीवेज ऑफ CC बॉन्ड। अब ये जो CC बॉन्ड है इसकी क्लीवेज होती है, जिसके वजह से एक पे प्लस और एक पे माइनस आना चाहिए, जिस पे आया प्लस उसके साथ जाके कौन जुड़ गया, ONa, और जिस पे आया माइनस उसके साथ आके H प्लस जुड़ गया। ये था हमारा पहला टेस्ट, जिसका नहीं, इस टेस्ट का बेसिकली कोई नाम नहीं है, पहला था सेरिक अमोनियम नाइट्रेट वाला और दूसरा है पोटेशियम हाइपोआयोडाइड बनाने का। तो इसमें सबसे कॉम्प्लेक्स चीज़ एक ही है, पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कि पोटेशियम हाइपोआयोडाइड हमने बनाया कैसे था। पोटेशियम हाइड्राइड बनाने के लिए पोटेशियम हाइपोआयोडाइड बनाने के लिए हमने सबसे पहले किया क्या था, ध्यान से वापस सुनिए, पोटेशियम आयोडाइड KI लिया और सोडियम हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन लिया और कंपाउंड के अंदर ऐड किया इन द प्रेजेंस ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन। ये चीज़ें रटनी क्यों पड़ रही हैं, क्योंकि वहाँ जाके करनी पड़ेगी, सामान सब आपके सामने पड़ा होगा बट आपकी प्रेजेंस ऑफ माइंड है, आपको पता होना चाहिए मुझे क्या उठाना है, किसके अंदर कितने अमाउंट में मिलाना है। तो आपने सीधा सीधा जाना है वहाँ, पोटेशियम आयोडाइड उठाओ, सोडियम हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन उठाओ और उनको कंपाउंड के अंदर मिला दो, लेकिन सोडियम हाइड्रोक्साइड की प्रेजेंस में ही मिलाना है। और अब ये क्या हो? अब रिएक्शन मैकेनिज्म जो है वो बाद की बातें हैं, पहले पता होना चाहिए मिलाना क्या क्या है। प्रोबेबली अब होगा क्या, जो सोडियम हाइपोक्लोराइड आपने डाला है, हाइपोक्लोराइड क्लोराइड क्लोराइड में फ़र्क है, सोडियम हाइपोक्लोराइड सबसे पहले पोटेशियम आयोडाइड को किस में कन्वर्ट कर देगा, पोटेशियम हाइपोआयोडाइड में, पोटेशियम आयोडाइड को पोटेशियम हाइपोआयोडाइड में कन्वर्ट कर दिया, जो कि हमारा जो गिवन कंपाउंड है उसको कन्वर्ट कर देगा किस में, एल्डिहाइड ग्रुप में, और फिर उसमें आयोडीन मतलब एक्सेस ऑफ आयोडीन डाल देगा, आयोडिनेट कर देगा उसे इन द एल्कलाइन मीडियम ऑफ द रिएक्शन मिक्सचर। देखो अब सोडियम हाइड्रोक्साइड इसका काम क्या था, इसका काम था एक बेसिक मीडियम, एक एल्कलाइन मीडियम प्रोवाइड करना,
ये जो आयोडिनेटिंग करने वाला काम था ये सिर्फ एल्कलाइन मीडियम में ही हो सकता है बाय रिप्लेसिंग द अल्फा हाइड्रोजन अटैच्ड, क्योंकि पहले हाइड्रोजन निकालने के लिए हमें एक बेस की ज़रूरत है और वो बेस कौन है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो इसीलिए पहले ये याद करो कि सामान क्या क्या चाहिए आपको और उसके बाद में रिएक्शन मैकेनिज्म पे जाओ। हो सकता है किसी को मेरी बात गलत भी लगे कि पहले हमें रिएक्शन पता होना चाहिए, बट मैं आज की तारीख में जिस डेट को मैंने वीडियो बनाई है आपको पता होना चाहिए मुझे क्या क्या लेना है, क्योंकि अगर आपको एक बार ये पता है उसके बाद आपको खुद समझ में आ जाएगा कि हम क्या कर रहे हैं। ठीक है, तो फाइनली हमने सी सी बॉन्ड की क्लीवेज करा दी और आइडोफॉर्म इज फॉर्मड आफ्टर द क्लीवेज ऑफ सी सी बॉन्ड। अब हम हमारे मेन पार्ट पे आते हैं, ल्यूकास टेस्ट। ल्यूकास टेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जामिनर नाम से पूछ सकता है। ये एनसीईआरटी लैब मैनुअल है, जैसे कि आपको नज़र आ ही रहा है, एनसीईआरटी नॉट टू बी रिपब्लिश्ड। यहाँ जो लिखा हुआ है अगर वो नहीं आता कुछ नहीं हो सकता। ल्यूकास रीजेंट सबसे पहले होता क्या है, एनसीईआरटी की बुक में भी है ये, तो कोई बड़ी बात नहीं है। ल्यूकास रीजेंट क्या होता है, जिंक क्लोराइड विद कॉन्क एचसीएल इज नोन एज व्हाट, ल्यूकास रीजेंट। ओके, क्या बताया मैंने, वापस बोल के देखिए एक बारी, जब तक आप साथ साथ में नहीं बोलेंगे आपको याद नहीं होगी चीज़ें। ल्यूकास टेस्ट क्या है, ल्यूकास रीजेंट के अंदर होता है जिंक क्लोराइड ZnCl2 एंड कॉन्क HCl। ये जो रीजेंट है इट रिएक्ट्स विद प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शरी अल्कोहल, ये अलग अलग रेट पे इनके साथ में रिएक्ट करता है। टर्शरी अल्कोहल तो फटाफट इंस्टेंटेनियसली इज अ बेटर टर्म, मतलब बहुत ही जल्दी रिएक्ट करते हैं टर्शरी अल्कोहल्स के साथ। कौन, ल्यूकास रीजेंट, और ल्यूकास रीजेंट क्या है, जिंक क्लोराइड ZnCl2 इन कॉन्क HCl इज कॉल्ड ल्यूकास रीजेंट। सेकेंडरी अल्कोहल भी कर लेते हैं, 1 से 5 मिनट लगती है कर लेते हैं, जबकि प्राइमरी अल्कोहल्स तो बहुत ही ज़्यादा स्लोली रिएक्ट करते हैं। द रिएक्शन मे टेक 10 मिनट्स टू सेवरल डेज। सबसे पहले मैंने एक अल्कोहल लिया जो कि कौन सा वाला अल्कोहल था, प्राइमरी वाला अल्कोहल था, ZnCl2 डाला इन द प्रेजेंस ऑफ कॉन्क HCl। क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ भाई साहब, नो रिएक्शन या स्लो रिएक्शन। ठीक है, सब कुछ दिया हुआ इसने हमें, प्राइमरी है तो प्राइमरी बना के दिखाया है। ओके, इसके साथ कोई रिएक्शन नहीं देगा। अब आ जाती है सेकंड की, ये जो कार्बन है इस कार्बन के ऊपर 2 R ग्रुप लगे हुए हैं, मतलब कि ये कौन सा कार्बन हो गया, सेकेंडरी कार्बन हो गया, और 2 R ग्रुप और तीसरी वैलेंसी पे H और चौथी वैलेंसी पे OH, इसके साथ है HCl। तो जब आपने रिएक्ट करवाया ZnCl2 के साथ में तो आपको क्या मिला, R2CHCl+H2O। ये है हमारा सेकेंडरी अल्कोहल और थर्ड है टर्शरी अल्कोहल। इसको रिएक्ट कराया तो R3CCl+H2O। तो अल्कोहल्स आर सॉल्यूबल इन ल्यूकास रीजेंट बट द फॉर्म्ड एल्काइल हैलाइड्स, जो एल्काइल हैलाइड बन रहे हैं, एल्काइल हैलाइड आपको जो चैप्टर है पहला हेलो एल्केन्स उसकी शुरुआत में ही बताया हुआ एल्काइल हैलाइड है क्या। किसी भी एल्केन से आप एक एच हटाओ, उसकी जगह कोई भी हैलोजन एंटिटी जो है लगा दो और आपका एल्काइल हैलाइड बन जाएगा वो। लेकिन जो एल्काइल हैलाइड्स होते हैं वो सॉल्यूबल नहीं होते हैं किसके अंदर, ल्यूकास रीजन। ल्यूकास रीजन क्या है, डोंट सी ओवर हियर, ल्यूकास रीजन क्या है, ल्यूकास रीजन इज जिंक क्लोराइड ZnCl2 विच इज एडेड इन कॉन्क HCl। ओके, तो एल्कोहल्स तो सॉल्यूबल होते हैं ल्यूकास रीजेंट के अंदर, लेकिन जो एल्काइल हैलाइड बना है आपका वो सॉल्यूबल नहीं होता, इसीलिए फॉर्मेशन ऑफ 2 लेयर्स इन रिएक्शन मीडियम इंडिकेट द अकरेंस ऑफ द रिएक्शन। जब 2 लेयर्स बन जाती हैं, फॉर्मेशन ऑफ 2 लेयर्स इन द रिएक्शन मीडियम इंडिकेट कि हमारी रिएक्शन जो है वो हो गई है। प्राइमरी अल्कोहल्स में तो रिएक्शन जो लेयर्स हैं वो सेपरेट ही नहीं होती हैं, सेकेंडरी अल्कोहल में हाँ लेयर सेपरेट हो जाती हैं 1 से 5 मिनट में, और टर्शरी अल्कोहल में तो फटाफट से ही आपकी लेयर्स जो हैं वो सेपरेट हो जाती हैं। अब हम आते हैं हमारे एक्चुअल प्रोसीजर पे, हमें करना क्या है। मटेरियल्स आपको चाहिए एक टेस्ट ट्यूब होल्डर, जैसे कि हमें हमेशा चाहिए होता है, और टेस्ट ट्यूब्स एज़ पर योर नीड, सेरिक अमोनियम नाइट्रेट सॉल्यूशन एज़ पर योर नीड,
सोडियम हाइड्रोक्साइड चाहिए बेसिक करने के लिए मीडियम, ये भी नीड के हिसाब से। आयोडीन का सॉल्यूशन चाहिए, ल्यूकास रीजेंट चाहिए। ल्यूकास रीजेंट में दो चीज़ें आती है, ZnCl2 भी आता है और कॉन्क HCl भी आता है और डाइऑक्सेन भी आता है। प्रोसीजर शुरू करते हैं। पहला है ओके, थ्योरी में टेस्ट का नाम दिया हुआ था, नहीं दिया हुआ था, बट यहाँ पे आपको प्रोसीजर के अंदर हर टेस्ट का नाम दिया हुआ है। सेरिक अमोनियम नाइट्रेट टेस्ट, CAN टेस्ट। सबसे पहले आपको 1 ml सॉल्यूशन लेना है ऑर्गेनिक कंपाउंड का, जिसको आपने किसी सूटेबल सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व किया हुआ होगा। इसके अंदर आप कुछ ड्रॉप्स डालिए सेरिक अमोनियम नाइट्रेट सॉल्यूशन की। ओके, अपीयरेंस ऑफ रेड कलर शोज द प्रेजेंस ऑफ एल्कोहलिक OH ग्रुप्स। मैं आपको पहले बता चुकी हूँ और अब वापस बता रही हूँ कि सेरिक अमोनियम नाइट्रेट जब आप लैब में जाओगे तो आपको इसकी ज़्यादा बड़ी बॉटल या ज़्यादा अमाउंट नहीं मिलेगा, क्योंकि ये रिलेटिवली एक एक्सपेंसिव स्टफ है और ये आपको कुछ ऑरेंजिश कलर दिखेगा, बिल्कुल जैसा सिंदूर का कलर होता है। सिंदूर कौन सा? ऑरेंज वाला सिंदूर जो होता है, बिल्कुल सेम उस कलर का मिलेगा आपको ये। तो आपको 1 ml सॉल्यूशन डालना है ऑर्गेनिक कंपाउंड का, जो एक सूटेबल सॉल्वेंट में डिजॉल्व, और उसमें आप कुछ ड्रॉप्स डालिए सेरिक अमोनियम नाइट्रेट सॉल्यूशन की। जैसे ही रेड कलर आएगा कंफर्म हो जाएगा कि उसके अंदर कोई ना कोई एल्कोहलिक यानी कि कोई ना कोई OH ग्रुप पक्का प्रेजेंट है। तो ये आपको जो पहले दो टेस्ट हैं ये सिर्फ इस चीज़ को शो करते हैं कि एल्कोहलिक ग्रुप है भी या नहीं है। जो आने वाले टेस्ट हैं यानी कि ल्यूकास टेस्ट है, वो ये बताता है कि जो एल्कोहल है वो कैसा है, प्राइमरी है, सेकेंडरी है कि टर्शरी है। तो जो रेड कलर है वो, अगर आप रिएक्शन मिक्सचर को, मैं नोट पढ़ना शुरू कर चुकी हूँ कि जो रेड कलर है वो डिसअपियर हो जाएगा अगर आप रिएक्शन मिक्सचर को कुछ टाइम के लिए रखेंगे। इसके अलावा कलर और किस रीज़न से डिसअपियर हो सकता है? एक्सेस ऑफ सेरिक अमोनियम नाइट्रेट सॉल्यूशन अगर आप ऐड कर दो, एक्सेस ऑफ अमोनियम नाइट्रेट सॉल्यूशन ऐड कर दो तो भी कलर डिसअपियर हो सकता है, रेड कलर डिसअपियर हो सकता है। देयरफॉर एक्सेस यूज ऑफ सेरिक अमोनियम नाइट्रेट शुड बी अवॉइडेड। यू मस्ट रिमेंबर द फॉर्मूला ऑफ सेरिक अमोनियम नाइट्रेट दैट आई टोल्ड यू। NH4 का होल ट्वाइस लेना है आपको, ब्रैकेट्स में आपको CE लेना है, उसके साथ में NO3 NO2। We use NO3. NO3 to the NO3 is what? Nitrate. NO2 is what? Nitrite to the 4, okay? And ROH thrice. Sorry, मैं रेड कॉम्प्लेक्स पढ़ने लगी थी। सेरिक अमोनियम नाइट्रेट इज अमोनिया टू द पावर 2, और आपको ब्रैकेट में क्या लेना है, जैसे कि हमने पहले भी बात कर ली थी कि सेरिक विद NO3 टू द पावर 6, विद means 6 मोल्स ऑफ NO3 नाइट्रेट। सो नाउ वी आर ऑन द आइडोफॉर्म टेस्ट। सो वट इज़ द फर्स्ट मेथड? द फर्स्ट मेथड इज यू हैव टू टेक 0.2 ml ऑफ द कंपाउंड इन द टेस्ट ट्यूब। ओके, कंपाउंड लेना है 0.2 ml टेस्ट ट्यूब में, और उसके अंदर 10 ml डालना है ऑफ 10% एक्वस, एंड एड 10 ml ऑफ 10% एक्वस KI सॉल्यूशन एंड 10 ml ऑफ फ्रेशली प्रिपेयर्ड NaOCl सॉल्यूशन, जिसको आपने धीरे धीरे गर्म करना है और येलो क्रिस्टल्स आइडोफॉर्म के अलग हो जाएंगे। ये पहला मेथड है। ओके, नाउ द सेकेंड मेथड इज, ओके पहले मेथड को वापस एक बार स्टडी करते हैं। आपको 0.2 ml कंपाउंड लेना है टेस्ट ट्यूब में, ओके ले लिया आपने। उसके बाद 10 ml ऑफ 10% एक्वस KI सॉल्यूशन। 10% एक्वस KI सॉल्यूशन का मतलब है कि सॉल्यूशन के अंदर 10% जो है KI प्रेजेंट होना चाहिए। इसके दो मतलब हो सकते हैं, या तो 10% KI होना चाहिए 90% वाटर, या 90% KI 10% वाटर। सो व्हाट आई थिंक इज डाइल्यूट सॉल्यूशन होना चाहिए। तो 10% एक्वस KI सॉल्यूशन का मतलब है कि 10% KI होना चाहिए और बाकी सारा पानी होना चाहिए उसके अंदर। तो 10 ml डालना है किसका? 10% एक्वस KI सॉल्यूशन का, और 10 ml डालना है फ्रेशली प्रिपेयर्ड NaOCl का, ठीक है? सोडियम हाइपोक्लोराइड मैंने आपको बताया था, सोडियम हाइपोक्लोराइड NaOCl और KI सॉल्यूशन जो है दोनों मिक्स करने हैं, उन दोनों को थोड़ा थोड़ा गर्म करना है और येलो कलर के क्रिस्टल्स मिलेंगे किसके? आइडोफॉर्म के। सेकेंड मेथड क्या है? अब वो आपको पता लग ही जाएगा, येलो क्रिस्टल्स आइडोफॉर्म के जो बनेंगे। ओके, हमने वो ल्यूकास टेस्ट में पढ़ा था। इसके अंदर आइडोफॉर्म टेस्ट के अंदर हमें सिर्फ ये पता लगता है कि वो है
या फिर नहीं है। एज यू कैन सी ये रहा, तो इसके अंदर हमारा मतलब हमें पता कैसे लगेगा अनसेचुरेशन का नहीं एल्कोहलिक ग्रुप का है ये। तो हाँ हमें फाइनली ये जो येलो कलर का कंपाउंड मिलेगा ना, इसको हमने बोला है आयोडाइड, ये वाली चीज़, ये CH3 इज़ योर आयोडाइड, ये येलो कलर का कंपाउंड है। अगर ये येलो कलर देता है, इसका येलो कलर आता है, इसका सिंपल सा मतलब ये है कि आपको जो कंपाउंड मिला है उसके अंदर एल्कोहलिक एंटिटी प्रेजेंट है। सो नाउ लेट अस गो डाउन टू व्हाट वी वर रीडिंग। ओके, डोंट माइंड दिस मैसेजेस बिकॉज आपके प्रैक्टिकल के आगे ये कुछ भी नहीं है। फर्स्ट मेथड वॉज एज वी जस्ट सॉ, येलो क्रिस्टल्स जो है आइडोफॉर्म के सेपरेट हो जाएंगे। व्हाट इज द सेकेंड मेथड? डिजोल्व 0.1 ग्राम या फिर 4-5 ड्रॉप, ये चीज़ याद रखनी है, 0.1 ग्राम या 4-5 ड्रॉप एक ही बात होती है, 2 ml वाटर में डिजोल्व कर लीजिए। अगर था 4-5 ड्रॉप कंपाउंड की ले लेनी है, किसमें 2 ml पानी ले लेने हैं। देखो 2 ml पानी बहुत ही ज़्यादा कम होता है, टेस्ट ट्यूब में मेजरिंग जो है आपको मिलेगी, 2 ml पानी बहुत ही कम होता है। ओके, और अगर वो डिजोल्व नहीं हो तो क्या करोगे, डाईऑक्सेन डालोगे ड्रॉप बाय ड्रॉप टू गेट अ होमोजीनियस सॉल्यूशन, होमोजीनियस सॉल्यूशन के लिए। ओके, नाउ ऐड 2 ml ऑफ 5% सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन। अब क्या करोगे, 2 ml डालिए सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन, सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन मींस NaOH डालिए, वो भी 5% का सॉल्यूशन, फॉलोड बाय पोटेशियम आयोडाइड आयोडाइन रीजेंट ड्रॉप वाइज विद कॉन्टिन्यूसली शेकिंग टिल द डेफिनेट डार्क कलर ऑफ आयोडीन परसिस्ट। सो अलाउ द रिएक्टेंट्स टू रिमेन एट रूम टेम्परेचर फॉर 2 to 3 minutes। अगर कोई आयोडोफॉर्म सेपरेट्स, इफ़ नो आयोडोफॉर्म सेपरेट्स, अगर कोई आयोडोफॉर्म सेपरेट नहीं होती है तो उसको वाटर बाथ में जो है वो वार्म कर लीजिए एट 60 डिग्री सेल्सियस। एड मोर ड्रॉप्स ऑफ पोटेशियम आयोडाइड आयोडाइन रीजेंट इफ़ द कलर ऑफ आयोडीन डिसअपियर्स, कंटिन्यू एडिशन ऑफ द रीजेंट टिल द कलर ऑफ आयोडीन परसिस्ट इवन आफ्टर 2 minutes ऑफ हीटिंग एट 60 डिग्री सेल्सियस। रिमूव द एक्सेस आयोडीन बाय एडिंग अ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन विद शेकिंग। डायल्यूट द मिक्सचर विद इक्वल अमाउंट ऑफ वाटर, इक्वल वॉल्यूम ऑफ वाटर एंड कीप इट एट द रूम टेम्परेचर फॉर 10 to 15 minutes। और एक येल्लो प्रेसिपिटेट आइडोफॉर्म का जो है वो ऑब्टेन हो जाएगा इफ़ टेस्ट इज पॉजिटिव। इसने बताया है हमें कि जो पोटेशियम आयोडाइड आयोडीन रीजेंट है वो कैसे प्रिपेयर होता है। 20 ग्राम जो है आप पोटेशियम आयोडाइड लीजिए और उसमें 10 ग्राम जो है आयोडीन का डाल दीजिए। 100 ml ऑफ वाटर में ये चीज़ होनी चाहिए, यानी कि 100 ml वाटर लीजिए, उसके अंदर 20 ग्राम तो पोटेशियम आयोडाइड और 10 ग्राम आयोडीन डाल दीजिए। सेकेंड मेथड फर्स्ट मेथड के कंपेरेटिवली थोड़ा सा मुश्किल था। जो हमें थ्योरी में बताया गया था वो सिर्फ फर्स्ट मेथड था, हमें सेकेंड मेथड नहीं बताया गया था। अब हम ल्यूकास टेस्ट का कर लेते हैं। ओ, ल्यूकास टेस्ट बहुत ही कम दिया गया है क्योंकि इसमें बेसिक इतना ही है कि 1 ml कंपाउंड लीजिए टेस्ट ट्यूब में, 10 ml ल्यूकास रीजन डाल दीजिए, शेक वेल करिए एंड नो द टाइम फॉर द सेपरेशन ऑफ 2 distinct layers। अगर इंस्टेंटेनियसली सेपरेट हो जाए तो क्या होगा, वो टर्शियरी अल्कोहल। अगर 1 से 5 मिनट लगाए तो वो सेकेंडरी अल्कोहल, और अगर हो ही ना 10-1 मिनट तक तो वो प्राइमरी अल्कोहल है। ल्यूकास टेस्ट इज एप्लीकेबल टू ओनली दोज अल्कोहल्स विच आर सॉल्यूबल इन द रीजन, बिकॉज देखो ल्यूकास टेस्ट जो है वो सिर्फ उन्हीं अल्कोहल्स के लिए एप्लीकेबल हैं जो कि रीजेंट में सॉल्यूबल हो, बिकॉज द टेस्ट इज बेस्ड ऑन सेपरेशन ऑफ एल्काइल हैलाइड्स एज सेपरेट लेयर। तो आप खुद सोच के देखिए, लेयर के सेपरेट होना हमें ये बताता है कि टेस्ट हो गया, लेकिन अगर वो कंपाउंड पहले से ही सॉल्यूबल नहीं था, मतलब पहले से ही वो जो है लेयर्स में प्रेजेंट था, तो हमें कैसे पता लगेगा कि उसकी लेयर बनी है कि नहीं बनी है। तो इसीलिए ल्यूकास रीजन जो है वो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं कंपाउंड्स के लिए, उन्हीं अल्कोहल्स के लिए एप्लीकेबल हैं जो कि रीजेंट के अंदर सॉल्यूबल हो, बिकॉज द टेस्ट इज बेस्ड ऑन द सेपरेशन ऑफ एल्काइल हैलाइड्स एज सेपरेट लेयर। फॉर सो विद दिस वीडियो इट टुक मी नियर अबाउट 25 मिनट्स हो जाएंगे। अभी हमने 3 चीज़ें पढ़ी है, सेरिक अमोनियम नाइट्रेट टेस्ट, आइडोफॉर्म का टेस्ट, और तीसरा हमने कौन सा पढ़ा, ल्यूकास टेस्ट। सो विद दिस आई एंड दिस वीडियो एंड इन द नेक्स्ट वीडियो वी आर गोइंग टू स्टडी द फिनोलिक AROH ग्रुप। थैंक यू सो मच।